नमस्कार दोस्तों, भारतीय रेल में आपका स्वागत है। आज हम लोग एक नए रूट पर आए हैं जहां पे हम लोग कवर करेंगे अयोध्या वंदे भारत और प्रयागराज वंदे भारत, आगरा इंटरसिटी। मौसम जब काफ़ी ज़बरदस्त है। रेल गेट देखिए, फाटक खुला है, अभी थोड़ी देर में बंद होने वाला है और अभी आने जा रही है प्रयागराज वंदे भारत। फ़िलहाल हम लोग आज एक नए लोकेशन पे हैं, एक नई रेलवे क्रॉसिंग पे हैं जहाँ से निकलने जा रही है प्रयागराज वंदे भारत, जो कि गोरखपुर से चलती है प्रयागराज को जाती है। ट्रेन नंबर है 22,549 के आने का समय हो चुका। गेट बंद हो रहा है, थोड़ी देर में ये ट्रेन आने वाली है। प्रयागराज वंदे भारत लखनऊ रेलवे स्टेशन से डिपार्चर हो चुकी है, गोरखपुर से आ रही है। ट्रेन की स्पीड हो सकती है 60 से या 70 स्पीड और फाटक बंद है। मौसम काफ़ी अच्छा है, घने बादल छाए हैं, बारिश होने की संभावना है। तो फिलहाल अपनी ट्रेन आ गई है हॉकिंग करते हुए, वंदे भारत एक्सप्रेस। वंदे भारत आ रही है। अरे अचानक से गैया कहाँ से आ गई यार? अरे गैया कहाँ से आ गई भाई? अरे भाई, ट्रेन भी आ रही है, गैया भी आ रही है। ओह माय गॉड, ये क्या होगा? अरे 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 अरे, तो आज अयोध्या वंदे भारत कैंसिल है, आज नहीं चल रही है, आज के दिन नहीं चलती है, मैं भूल गया था। तो फ़िलहाल हम लोग वाराणसी वंदे भारत कवर करते हैं, जिसका गेट क्लोज़ हो रहा है, गेट बंद हो रहा है। वाराणसी वंदे भारत के आने का समय हो चुका। थोड़ी देर में ये गाड़ी 130 या 140 स्पीड से रेल गेट से गुजरेगी, धूल उड़ाते हुए। तो फ़िलहाल अपना फाटक बंद हो रहा है, लोग जल्दी जल्दी फाटक पार कर रहे हैं। ट्रेन के आने का समय हो चुका है, वंदे भारत एक्सप्रेस। फिलहाल वंदे भारत से पहले एक ट्रेन आ रही गंगा गोमती एक्सप्रेस और दूसरी तरफ से आ रही न्यू दिल्ली वाराणसी। दोनों ट्रेन की क्रॉसिंग होगी रेल गेट पे, दोनों ट्रेनें एक साथ मिलेंगे आके। गंगा गोमती एक्सप्रेस और वाराणसी न्यू दिल्ली दोनों एक साथ आ रही हैं। एक इधर से आ रही है, एक इधर से आ रही है। चलिए देखते हैं।
स्कूटर बचे और फाटक बंद होने पर रेलवे लाइन को पार लापरवाही से जा सकता है केवल क्रॉसिंग पर आपका जीवन सरकार के लिए अनमोल सही मार्ग से जाए अनावश्यक रूप से रेलवे लाइन पार न करें आपकी जिंदगी अनमोल से व्यर्थ न बना भारतीय रेल लखनऊ मंडल उत्तर रेलवे आपकी सुरक्षा एवं सुरक्षा में सदैव तत्पर है। सावधान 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 सतर्क रहें गाड़ी आ रही रेलवे फाटक पार करते समय स्कूटर बचे और फाटक बंद होने पर रेलवे लाइन को पार करने की कोशिश